डे 26 तक हमने फाइट को एनिमेट कर ली, पर बिना सही आवाज के फाइट में दुम नहीं आता। आज है डे 37 और आज हम इसमें डालेंगे असली एनिमे साउंड इफेक्ट्स और स्क्रीन शेक। सबसे पहले हर एक पंच और सोड क्लैश के ठीक नीचे मैंने उनके परफेक्ट साउंड इफेक्ट्स सेट किए, जैसे सोड के लिए क्लैंग और दुश्मन के गिरने पर थर्ड साउंड, और इम्पैक्ट को महसूस करवाने के लिए मैंने दिया स्क्रीन शेक इफेक्ट। बस इम्पैक्ट वाले फ्रेम को सिलेक्ट करके 2 फ्रेम्स के लिए हल्का सा ऊपर नीचे हिला दिया। अब जब साउंड और वाइब्रेशन एक साथ सिंक हुए, भाई हमारी मोबाइल वाली शॉर्ट वीडियो एकदम थिएटर लेवल की लग रही है। ये रहा डे 27 का फुली सिंक्ड रिजल्ट। कल है डे 28, हमारे वीक 4 का ग्रैंड फिनाले, जहां हम पूरी फाइट एक साथ रिलीज करेंगे। सब्सक्राइब करो और कल मिलते हैं।